हेलो दोस्तों। आइए आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बिस्कोडीन डी सिरप के बारे में कि बिस्कोडीन डी सिरप में कौन कौन सा केमिकल कंपोजिशन रहता है तथा इसका क्या क्या यूज है, इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट है, इसको कितनी मात्रा में लेना चाहिए तथा इसको कौन सी कंपनी बनाती है तथा इसकी मार्केट प्राइस क्या हो सकती है। इन सारी बातों का आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। आइए सबसे पहले इसकी कंपोजिशन की बात करते हैं। दोस्तों, बिस्कोडिन डी सिरप में पहला कंपोजिशन होता है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन तथा दूसरा क्लोरफेनिरामीन। दोस्तों, हम लोग पहला कंपोजिशन डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन की बात करेंगे। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन एक एंटीटुसिव क्लास का ड्रग है। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन का यूज जो किया जाता है टेम्पररी कफ रिलीफ में किया जाता है, जो कि काउज होता है कॉमन कोल्ड से, फ्लू से। इसमें दूसरा केमिकल कंपोजिशन है क्लोरफेनिरामीन। क्लोरफेनिरामीन की बात करें तो ये एक एंटीहिस्टामिन क्लास का ड्रग है। क्लोरफेनिरामीन का यूज किया जाता है ट्रीटमेंट ऑफ एलर्जी और कोल्ड सिम्टम में। आइए दोस्तों, हम लोग जानेंगे कि केमिकल कंपोजिशन डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन तथा क्लोरफेनिरामीन कितने मिलीग्राम में अवेलेबल रहता है। दोस्तों, डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन इस सिरप में 5 ml में रहता है दोस्तों 10 mg, तथा क्लोरफेनिरामीन मेलिएट 5 ml में 2 मिलीग्राम अवेलेबल रहता है। आइए जानते हैं दोस्तों इस सिरप का यूज के बारे में। बिस्कोडिन डी सिरप जो यूज किया जाता है ट्रीटमेंट ऑफ ड्राई कफ में। बिस्कोडिन डी सिरप फास्ट रिलीफ करता है ऑफ कफ ड्यू टू थ्रोट इरिटेशन। थ्रोट इरिटेशन के कारण यदि खांसी हो रहा है तो उस कंडीशन में इस सिरप का यूज करेंगे। यदि बार बार छींक आ रही है, स्नीजिंग हो रही है, तो भी उस कंडीशन में हम लोग बिस्कोडिन डी सिरप का यूज करेंगे। जैसे रनी नोज, यदि बार बार नाक से पानी आ रहा हो तो उस कंडीशन में हम लोग इस सिरप का यूज कर सकते हैं। अब जानते हैं बिस्कोडिन डी सिरप कैसे काम करता है हमारे शरीर में। बिस्कोडिन डी सिरप वर्क करता है रिड्यूसिंग द एक्टिविटी ऑफ द ब्रेन कफ सेंटर। जो बिस्कोडिन डी है ब्रेन के कफ सेंटर के एक्टिविटी को रिड्यूस कर देता है तथा क्या करता है ब्लॉकिंग द इफेक्ट ऑफ हिस्टामिन। हिस्टामिन के इफेक्ट को ब्लॉक कर देता है। दोस्तों, आइए अब हम लोग जानेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। जैसे बिस्कोडिन डी सिरप का साइड इफ़ेक्ट है सेडेशन, स्लीपीनेस तथा डिजीनेस। ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट है। अब हम बात करेंगे ये सिरप को किसको किसकी सलाह से लेना चाहिए। जैसे प्रेग्नेंट वुमेन और ब्रेस्ट फीडिंग वुमेन को डॉक्टर के सलाह से ही इस सिरप को लेना चाहिए। अब हम लोग जानेंगे इसको कौन सा कंपनी बनाती है। इस सिरप को डॉक्टर रेड्डी कंपनी बनाती है, जो एक बहुत ही अच्छी और ब्रांडेड कंपनी है। अब हम लोग जानेंगे इसके मार्केट प्राइस के बारे में। इस सिरप का भी मार्केट प्राइस है 143 रुपया 50 पैसा। दोस्तों, कुल मिला के हम लोग यही जानेंगे कि बिस्कोडिन डी सिरप का यूज ड्राई कफ के लिए किया जाता है। ये एक बहुत ही अच्छी सिरप और चर्चित सिरप है। ये सिरप किसी भी मेडिकल स्टोर पर बहुत आसानी से मिल जाती है। हमारे और ही ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल फार्मा फैक्ट्स को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।